दोस्तों किसको पता था कि ये ट्रैक्टर 1,25,00,000 का है, वरना लोग अभी तक तो इसे चुराने की कोशिश कर चुके होते। ये ट्रैक्टर पंजाब के जालंधर में कई सालों से खड़ा हुआ था। ये ट्रैक्टर जर्मनी में 1912 में बना था। इस ट्रैक्टर को पूरे 105 साल हो गए हैं। एक इंसान ने इस ट्रैक्टर की वीडियो बनाकर इंटरनेट पर डाल दी, जिसके बाद इनके पास बड़ी बड़ी कंपनियों के फोन आने शुरू हो जाते हैं कि हम ये ट्रैक्टर 2 लाख में खरीदना चाहते हैं। उसके बाद 10 लाख 20 लाख तक के ऑफर इनके पास आए, लेकिन इसका मालिक मना कर देता है। उसके बाद अमेरिका के कलेक्टर की इस पर नजर पड़ी। कैलिफोर्निया से फोन आता है, जिसके बाद इसकी लास्ट कीमत 1,25,00,000 लगाई। उन्होंने देखा कि ये ट्रैक्टर दुनिया में बहुत ही कम बचे हुए हैं। दोस्तों ये एक विंटेज ट्रैक्टर है, जिसके बाद क्रेन से इसे उठाकर मुंबई पोर्ट भेजा गया और वहां से सीधा अमेरिका। तो दोस्तों इसे कहते हैं इंटरनेट की पावर। जो चीज कई सालों से कूड़े में सड़ रही थी, वही आज अमेरिका के एक बहुत ही बड़े म्यूजियम में रखी हुई है।